35 में न्यू कलर आया, इसको मैं अनवील करता हूँ। कैसा ही मस्त कलर है, आप ये देख सकते हो दूसरे कलर, बट ये फर्स्ट टाइम बता रहा हूँ मैं आपको। तो रिवील करते हैं यहाँ से। ये भाई साहब ग्रीन कलर आया है, देखो मैं फुल रिवील करके बताता हूँ आपको। ये देखो कितना मस्त कलर है, प्यारा कलर है, फुल लुक देखो। ग्रीन, प्योर ग्रीन। पहले मिलिट्री ग्रीन हुआ करता था, वो भी है, बट ये फुल ग्रीन है। आप देख सकते हो न्यू कलर है। ये माउजर 135 सीसी की गाड़ी है और न्यू कलर आया है ग्रीन। आप देख सकते हो कितना ही मस्त लग रहा है। अगर आपको ये गाड़ी चाहिए तो कमेंट करें 135 पर, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी।